अस्सलाम असलकम हैलो गाइज़ अमीद आप सब खैर खुद से होंगे ये देखें जी अब बहार आ गई है जामुन पक गए हैं अमरूद पक गए हैं चारों तरफ मौसम बहार तो नहीं अभी लेकिन मौसम बरसात शुरू हो गया ये देखें जी जामन पकना शुरू हो गए हैं माशाला जी रोज़ काफ़ी सारे हम उतारते हैं और खाते हैं अब काले होना शुरू हो गए हैं और कीड़े मकौड़े भी आ गए अमरूद जो है जी हमारा ये बड़े तो नहीं हुए लेकिन ये अब पकना शुरू हो गए हैं तो काफ़ी सारे पक गए हैं ये देखेंगे ये भी पक गया अब ये हाथ लगाने से ये उतर जाते हैं तो काफ़ी सारे माशाल्लाह बड़े मीठे हैं क्योंकि तो पिछली दफ़ा तुझे पूरे पाइया पाइया के हो गए थे लेकिन इस दफ़ा जो है ना जी जी अब जो थोड़ा सा मौसम ठंडा हुआ है तो फिर जो थोड़े थोड़े बड़े हुए हैं बाकी पौधों पर भी निखार आ गया ये देखें जी ये अनार हैं हमारे माशाल्लाह जी ये भी अब बड़े होना शुरू हो गए हाँ भाई बुलबुल बुल। आपने बच्चे तो नहीं दिए बुल बुल लगता दाल आई है सब पौधों पर बहार आई हुई है हाँ जी आप सारी इधर क्यों आ गई हो है जी दोस्तों एक काम खराब हो गया कि ऊपर बिजली जो है ना जी उसने जो रस्ता देख लिया वो पहले उसने चकोर को मारा कल उसने हमारा जो हमने बड़ी मेहनत से टाइम किया था ना जी कबूतर लका कबूतर उसको मार गई ये हमारा टीपू जो है ना जी आ गया है मेरे कंधे पे बैठ गया है मैं तो मगनी के पास आया था तो मगनी जो है ना जी वो बैठ गई है और कुड़क बैठ गई है तो इसको बस मेरा शौक है मेरे पास आ जाती है ये क्या भाई क्या बात है टीपू ये हमारा टीपू है जी तो उसका जो साथी था ना जी दोनों बच्चे वो एक साथी हमने इधर ले आए नीचे ले आया क्योंकि तो इनकी वालदा और वालदा जो है ना जी वो तो ऊपर ही हैं वो खुटे हुए बांध इनको अंदर देती अगर कोई इसको रहने देती तो फिर जोड़ा ही अंदर रखते लेकिन वो इनको मारते हैं इसको हमने रात का इधर छोड़ा हुआ है क्योंकि तो उधर जब अभी बंदोबस्त नहीं हुआ तरपालों का तो वो ऊपर से हम दिल्ली ने रास्ता देख लिया उतरती है और कोई ना कोई जानवर पकड़ कर ले जाती है तो अब इसको हमने लो जी दोस्तों ये देखो ये दो मुर्गियाँ जो है ना ये इधर अंडे देती हैं इसके शल में वो पहले मैंने वो बच्चा दिखाया था इसी तरह हम तो देखते ही नहीं थे तो वो जनाब अंडा दे तो कबूतरी उस पर बैठ गई और वो बच्चा निकाल दिया उसने अब ये दो आई हैं और इधर अंडा दे गई अब हमने जी इसका नाम टीपू रख दिया बाच्चे, बाच्चे। इसको हम नीचे ले आए और ये जनाब अभी टाइम तो नहीं हुआ हमारे साथ लेकिन ये अब जी हम पकड़ लेते हैं इसको वो तो दूसरे तो हमारे हाथ नहीं लगते लेकिन क्योंकि ये ऊपर मेरे साथ ही दूसरे साथ होता था तो ये दोनों को मैं पकड़ लेता हूँ ये पारो पारो करता हूँ इधर अब इसको नीचे सारे कबूतरों के साथ छोड़ा हुआ है तो अल्लाह करे जी अब इसके साथ एक और मचा लाऊँगा कबूतरी का लकी कबूतरी का तो फिर ये जोड़ा बन जाएगा इन शाला अभी हम इसको जो है ना जी इधर ही छोड़ रहे हैं हमें तो दुख बड़ा हुआ भी हमने उस पर मेहनत की थी लेकिन उसको ये देखें जी शेरू हमारा शेरू को पहले से ना काफ़ी तंदुरुस्त हो गया है जी हमने इसको गिफ्ट करने का कहा था लेकिन क्योंकि ये बीमार हो गया था गिफ्ट तो नहीं कर सकते थे अब जी इनको ना इसके भाइयों को इनको इन शाह तब जल्द हम गिफ्ट कर देंगे क्योंकि ये काफ़ी हद तक सही हो गया है तो पैरों पर खड़ा होने लग गया लेकिन अभी भी जो है नाल का इस बार हमला हुआ है तो काफ़ी पहले से बेहतर हो गया अल्लाह ताला करम करे जी, हाँ भाई मुर्गी हो सुनाओ क्या हाल है सब ठीक हो सब ख्यापी हैं हाँ है? भाई टीपू तो आपका दिल लग जाएगा आपकी वालदा और वालदा तो ऊपर है हैं बस ठीक है आप इधर रहो खुशी खुशी तो आपके लिए एक कबूतरी का बंदोबस्त करते हैं हो गया तू तो थले आ जाना। जा बैठ जा इधर दवादार होके बैठा है अब तमाम जो कबूतर है ना जी इन्होंने इधर बाहर डाली हुई है सारे माशाल्लाह जो है ना जी वो अब आप, अपने अपने कब्जा करो बने हुए अभी शैल कम हो गए हैं ये देखो जी आपस में लड़ते हैं अब क्योंकि ये इनको अब ये महाराज शहर है दूसरे दूसरे को कब्जा करते हैं अब इनके ना शैल लौर बढ़ाते हैं या फिर कबूतर काम करते हैं दो ही बातें हैं ये टिपू जो इधर बैठा रहता है अब क्योंकि इसके लिए ये है ना दूसरे जो है ना वो इधर कम बैठते हैं ये जो बच्चे निकले हुए हैं ना वो इस पर बैठते हैं जिस स्टैंड हमने लगाया तो इन्हीं के लिए था लेकिन ये अपने सिर्फ बच्चे ही इधर बैठते हैं बाकी जो बड़े रहे अपने अपने कवज़ा ग्रुप ने अपने अपने शैला शैलान उतरने दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल सुचा सौदा विलाग को सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़